भारत में लाखों लोग एलिफेंटियासिस से जूझ रहे हैं, जिसे फाइलेरिया भी कहते हैं। एक छोटा सा मच्छर और आपके पैर या हाथ फूलकर हाथी जैसे भारी हो सकते हैं। बिहार, यूपी, ओडिशा और बंगाल जैसे राज्यों में यह बीमारी सबसे ज्यादा है। लक्षण: सूजन, दर्द और चलने में दिक्कत। बचाव: मच्छरों से बचिए, पानी जमा मत होने दीजिए और जब सरकार फाइलेरिया की दवा दे तो जरूर खाइए। याद रखिए, छोटा मच्छर बड़ा खतरा। इंडिया का लक्ष्य है 2030 तक फाइलेरिया को खत्म करना और इसमें आपका भी रोल है। सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए।